नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और आप देख रहे हैं गैजेट फॉन्ट। आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं क्वेस 32 गीगाबाइट आयरन मैन लुक वाली पेन ड्राइव को। तो चलिए जल्दी शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे अब हम ओपन करते हैं। तो ये रहा बॉक्स प्लास्टिक रैप के साथ, जैसे कि आप देख सकते हैं। चलिए इसे ओपन कर देते हैं। तो ये है क्वेस USB ड्राइव बॉक्स, और जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी ट्रांसफ़र स्पीड जो है 12 MB/s दी गई है, और ये USB 1.1 से लेकर USB 3.0 तक सपोर्ट करता है। और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं ये न्यू दिल्ली में असेंबल किया गया है। तब हम ओपन करते हैं इस बॉक्स को। तो ये खुल गया बॉक्स, और आप देख सकते हैं ये रही पेन ड्राइव, और बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है, नो वारंटी, कुछ भी नहीं, खाली बॉक्स है। तो ये रही पेन ड्राइव। तो आप देख सकते हैं स्टाइलिश लुक है इसका, और पीछे की तरफ एक बटन दिया गया है जिससे कि USB को बाहर निकाल सकते हैं कनेक्ट करने के लिए। तो वापस डाल सकते हैं इसे, फिर पुश बैक करके। तो अब हम बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। तो पीछे की तरफ आप देख सकते हैं प्लास्टिक है, और आगे का मास्क जो है मेटल दिया गया है। और इस पेन ड्राइव को कनेक्ट करने से पहले हम बात करने वाले हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो ये पेन ड्राइव जो है USB 2.0 32 गीगाबाइट इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है, और इसकी रीड और राइट स्पीड जो है 12 MB/s तक सीमित है। तो दोस्तों, अब हम कनेक्ट करते हैं इस पेन ड्राइव को अपने कंप्यूटर के साथ। ये कनेक्ट हो गया, और जैसे ही कनेक्ट हो जाए आप देख सकते हैं इसकी आंखें जो है LED लाइट के साथ ग्लो करती है। अब हम चलते हैं कंप्यूटर की ओर, और अब PC की तरफ आप देख सकते हैं कि ये 29.9 GB फ्री स्पेस है, और अंदर की तरफ बिल्कुल खाली है, कुछ भी नहीं है। और प्रॉपर्टीज में सेम 29.9 GB कैपेसिटी दिखा रहा है। अब हम कुछ ट्रांसफ़र करते हैं। तो जैसे ही ट्रांसफ़र करना शुरू कर दिया है, इसकी आंखें जो है ब्लिंक करना शुरू कर दिया है। आप देख सकते हैं कि इसकी ट्रांसफ़र स्पीड जो है 8 से लेकर 9 MB/s दिखा रहा है। तो दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक या शेयर ज़रूर कीजिए, और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जय हिंद, वंदे मातरम।